एक दिन बहुत तेज गर्मी पड़ रही थी। एक ताकतवर बॉडी बिल्डर पसीने पसीने हो गया। उसने एक दो नहीं, पूरे 25 कूलर लगा दिए, लेकिन फिर भी गर्मी कम नहीं हुई। परेशान होकर उसने बर्फ से भरा एक बांटब मंगवाया, लेकिन गर्मी इतनी ज्यादा थी कि सारी बर्फ पिघल गई। अब तो बॉडी बिल्डर को बहुत गुस्सा आ गया। तभी एक प्यारा सा कबूतर उड़ता हुआ आया और एक बड़ा सा फ्रिज लेकर आया। बॉडी बिल्डर खुशी खुशी उस फ्रिज के अंदर बैठ गया। उसे अब ठंडक मिल गई, लेकिन बेचारा कबूतर बाहर खड़ा होकर रोने लगा क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।